तो आज हम आपके लिए दुनिया के सबसे 5 रोचक और ज्ञानवर्धक फैक्ट्स लेकर आए हैं। आप इन फैक्ट्स का अपने नोटबुक में निबंध लिखने के लिए भी यूज कर सकते हैं। नंबर 1, फोन करते वक्त सुनाई देने वाली कोरोना कालर टून की आवाज जसलीन भल्ला की है। नंबर 2, राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? कैप्टन लक्ष्मी सहगल। नंबर 3, इंसान की सबसे छोटी हड्डी कान में पाई जाती है जिसका नाम स्टेपिज है। नंबर 4, राष्ट्रीय झंडे का डिजाइन किसने तैयार किया था? पिंगली वेंकैया ने। नंबर 5, भारत का राष्ट्रीय कलर कौन सा है? साफ और न। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।